أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، تمام قسم کی حمد و ثناء، تعریف، کبریائی، بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق، مالک، میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو غفور ہے، غفار ہے، کریم ہے، ستار ہے. بعد اس کی آپ کے میرے آقا دو جہاں کے سردار الانبیاء پر کروڑہ کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو، صلی اللہ علی محمد وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز دوستو، نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی چند آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے. اس تلاوت میں میں نے پچھلے درس کی دو آیتوں کو ملا کر آج کے درس کی ایک آیت کی میں نے تلاوت کی ہے. پچھلے ہفتے، پچھلے درس میں ہم نے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2، جو پہلے پارے کا سورہ ہے، اس کے رکو نمبر 13 مکمل، یعنی آیت نمبر 112 تک کا ہم نے لفظی ترجمہ، اس کی تشریح، اس کی تفسیر ہم سن چکے ہیں. بالخصوص پچھلے درس میں ہم نے آیت نمبر 111 اور 112 کا ترجمہ، اس کی تشریح ہم سن چکے ہیں. اب چونکہ آیت نمبر 111 اور 112 یہ دونوں آیتیں آیت نمبر 113 سے بڑا خاص ربط رکھتی ہیں، جب ان تینوں آیتوں کو ایک ساتھ ملا کر پڑھا جائے اور اس کے معنی اور مفاہیم پر غور کیا جائے تو یہ آیتیں صحیح مفہوم بیان کرتی ہیں اور صحیح نصیحت بھی امت محمدیہ کو کرتی ہیں. الحمدللہ، اللہ کے توفیق سے ہم نے پچھلے درس میں آیت نمبر 111 اور 112 کا کافی تفصیلی ہم نے مطالعہ کیا، اس کے بارے میں معلومات حاصل کی اور کس طرح آیت نمبر 111 اور 112 اس امت محمدیہ کے افراد کو نصیحت کرتی ہیں، کیا نصیحتیں اس میں مضمر ہیں، وہ بھی ہم نے ایک ایک کر کے جانی. اب آئیے، آج کوشش اس بات کی کرتا ہوں کہ ان تینوں آیتوں کا ایک ساتھ پھر سے ایک درس اس پر اور ایک تفسیر اس پر ہو جائے کہ آج کی درس کی آیت کے ساتھ ساتھ پچھلی دونوں آیتوں کا بھی اعادہ اور ریپیٹیشن ایک تسلسل کے ساتھ آ جائے. تو آج جس عنوان پر، جس آیت پر درس ہے، وہ رکو نمبر 14 کی سب سے پہلی آیت، یعنی کہ آیت نمبر 113 ہے سورہ بقرہ کی. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 رکو نمبر 13 آیت نمبر 111 کے اندر، وقالوا لن يدخل الجنہ الا من کان ہودا او نصارا، اور کہا، کس نے کہا؟ یہودیوں نے، بنو اسرائیل نے، بالخصوص یہودیوں کی طرف اشارہ ہے. اللہ کہتا ہے انہوں نے کہا، کیا کہا؟ لن يدخل الجنہ،
लंद, अरबी जुबान में लंद कहते हैं, हरगिज नहीं। दावा किया यहूदियों ने कि लन यदखुल जन्नत, जन्नत में हरगिज कोई नहीं जा सकता। क्या कहा यहूदियों ने या ईसाइयों ने, बड़े इसरा ने दावा किया कि हरगिज कोई जन्नत में जा ही नहीं सकता, इल्ला मगर ये के मन कान हुदन और नसारा, या तो वो यहूदी हो या ईसाई हो, गोया के जन्नत अब इनकी मिमलिकत, इनकी हुकूमत या इनकी जायदाद हो गई। कि इन्होंने ये दावा कर लिया कि जन्नत सिर्फ अगर ठिकाना है तो वो यहूदियों का है या फिर ईसाइयों का है। अगर कोई यहूदी है, यहूदियत के लेवल तले अगर पनप रहा है, या ईसाई तो नसरानियत के लेवल तले अगर वो पनप रहा है, और इस लेवल के तले अगर इस दुनिया में जिए और जिंदगी गुजारे, तो वही शख्स जन्नत में जा सकता है, इनके अलावा कोई जन्नत में नहीं जा सकता। ये दावा किया यहूदियों और ईसाइयों ने, बनो इसरा ने, बिलखसूस यहूदियों ने यह दावा किया कि यहूदी और ईसाई के अलावा कोई जन्नत में नहीं जा सकता। अल्लाह ने कहा आगे आयत के दूसरे टुकड़े में, छोटा सा टुकड़ा है, अल्लाह ने कहा दावे को रद्द करते हुए कहा तिलक, ये जो इनकी बात है तिलक अमानिहुम, ये इनकी आरजुए है। बड़ा प्यारा अंदाज है अल्लाह का, क्या कहा अल्लाह ने, इस किस्म का दावा करना कि सिवाय यहूदी और ईसाई के कोई जन्नत में न जाएगा, तिलक अमानिहुम, ये इनकी ख्वाहिशात है, ये इनकी आरजुए है कि सारे गुनाह करे, सारी नाफरमानी करे, अंबिया को कत्ल करे, अंबिया को जलील करे, अंबिया का ठट्टा मजाक उड़ाए, दीन के साथ मजाक उड़ाए, नबी को कहे कि जा तू और तेरा खुदा लड़, सारी बुराइयां, सारे खबासर, सारी गंदगियां इनके अंदर हो, फिर भी ये चाहेंगे कि ये जन्नत में चले जाए। फिर का हमारी इनकी आरजुए है, तो जरूरी नहीं कि हर आरजू पूरी की जाए। तिलक अमानिहुम, अब अल्लाह कहता है ठीक है, मुझे कोई हर्ज नहीं कि तुमने ख्वाहिश रखी, मुझे कोई हर्ज नहीं कि तुमने आरजू रखी कि जन्नत में चले जाए, मुझे इसमें कोई हर्ज नहीं है। हाथू बुरहानकुम, अगर तुम तुम्हारी आरजू में सच्चे हो, होता है इंसान कोई आरजू करे और सच्चा भी होता है, उसका वह हक अदा किया जाना चाहिए अगर वो सच्चा है। वैसे बेटा बड़ा हो गया, जवान हो गया, ऐसा है कि वालिद मोहतरम आप मेरी शादी करा दीजिए, मैं तो कमा भी रहा हूँ, बाप कहता है बेटा इतनी आरजू है मैं पूरा नहीं करूंगा, नाहक पर है बात, क्यों, अगर वो कमा भी रहा है, इस काबिल हो गया, उसकी आरजू भी है तो जरूर उसकी आरजू पूरी की जाए, क्यों वो दलील दे रहा है कि मैं अब कमा रहा हूँ, मैं अब शादी के लायक भी हो गया हूँ, जब इस दलाई अगर दे रहा है तो यकीन उसकी आरजू पूरी की जानी चाहिए। तो अल्लाह कहता है तुम्हारी आरजू रखने में कोई हक नहीं है। हाथू बुरहानकुम, जरा अपनी इस आरजू पर, इस ख्वाहिशात पर दलील तो ले आओ, तुम्हारे इस दावे के लिए दलील दरकार है। हाथू बुरहानकुम, जरा दलील ले आओ, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम तुम्हारे दावे में सच्चे हो तो जरा दलील ले आओ। अल्लाह ने क्या मांगा, क्या चीज मांगी इन बनो इसराइल से, जन्नत में जाने के हकदार होने के लिए अल्लाह ने कहा दलील पेश करो। दीन चाहे आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आखिरी इंसान तक क्यों न रहे, ये दीन जो अल्लाह की तरफ से, ये दलील मांगता है, ये सबूत मांगता है, ये प्रूफ मांगता है, बगैर प्रूफ के दावा बेकार होता है। दलील, दावे के लिए दलील दरकार है, दलील के बगैर दावा बेकार है। तो अल्लाह ने कहा इन यहूदियों ने दावा किया कि हमारा अल्लाह कोई जन्नत में न जाएगा, अगर ये दावे में सच्चे हैं तो दलील पेश करो अगर तुम सच्चे हो। अल्लाह ने उसी तरह इनके दावों को रद्द किया जिस तरह अल्लाह ने सूरह मादा सूरह 5 की आयत 18 में यहूदियों ने एक दावा किया था, कहा था नहनु अबनाउल्लाह अहिब्बाहू व अहिब्बाहू, हम अल्लाह के बेटे हैं। क्या कहा था यहूदियों ने, हम अल्लाह के बेटे हैं, व अहिब्बाहू, और अल्लाह के चहेते हैं, हम अल्लाह हमें बहुत चाहता है। यहूदियों ने दावा किया था जबकि उनकी करतूतें, उनके कारस्तानियां, उनके अहमाल बद अहमालियां इतनी है, ऐसी है कि अंबिया को तक उन्होंने कत्ल किया है, कत्ल, दीन का मजाक उड़ाया है, नबी का मजाक उड़ाया है। अल्लाह ने इनकी तारीफ ता कयामत में रख दी कि ये किस किस्म की शरीर कौम है, फिर भी इनके ये दावे थे नहनु अबनाउल्लाह, हम अल्लाह के बेटे हैं, क्यों, अक्सरियत अंबिया की हमारे
जिन नस्ल में रही है, तभी तो अल्लाह ताला हमा क्या है हमें नबी भेजा है, हम अल्लाह के बेटे हैं। अहिब्बाहू, अल्लाह के चहीते अल्लाह ने बहुत चाहता है। अल्लाह ने उनके इस दावे को रद्द करते हुए ये कहा, तो फिर बताओ कि अल्लाह ताला तुम्हें आखिरत में अजाब क्यों दे रहा है, अजाब क्यों देने वाला है। ये इस बात को जानते थे यहूदी कि मरने के बाद जहन्नम में जाना है और अजाब भुगतना है, तभी तो कुरान मजीद के दूसरे मुकाम पर यही यहूदी लोग, यही बनो इसराइल कहते हैं, लन तबसन नारु इल्ला कलीला, हमें आग नहीं छुएगी मगर कुछ दिन, पर मानते थे कि आग जरूर छुएगी मगर थोड़े दिन छुएगी, क्योंकि हमने बस कुछ दिन कुछ साल वो बुत परस्ती हमने कर ली, गौशाला परस्ती, कुछ अंबिया को ऐसा ऐसा कहा, कुछ हटा किया, हमारे कुछ बुरे काम है मानते थे, जिसकी वजह से जहन्नम में जाएंगे, आग उन्हें छुएगी, मगर ये दावा था कि कुछ दिन। अल्लाह कहता है वो कुछ दिन तो भी क्यों, अगर तुम अल्लाह के चहीते हो, अल्लाह के बेटे हो, तो अल्लाह तुम्हें अजाब क्यों दे रहा है, अजाब क्यों करने वाला है। लेकिन जो चीज मानते थे वही चीज अल्लाह ने मनवाई। ये तरीका होता है किसी बात को मनवाने का, जिसके पास जैसा बेस जैसा नॉलेज हो, उसी बेस उसी नॉलेज के जरिए से अगर जवाब दिया जाए तो आदमी मुतमईन हो जाता है। यहूदियों के पास ये नॉलेज था, ये इल्म था, ये बुनियाद थी उनके पास कि वो जहन्नम में जाने वाले हैं। अल्लाह ने कहा जब तुम जहन्नम में जाने ही वाले हो, अजाब होने ही वाला है, तो तुम्हारा ये दावा तो इसके बर खिलाफ जा रहा है, तुमने कहा कि हम अल्लाह के बेटे और चहीते हैं, ये कैसे मुमकिन है, दो मुतजाद बातें कैसे मुमकिन है। अल्लाह ने रद्द किया। इस तरह अल्लाह ने यहूदी बनी इसराइल के बहुत सारे दावों को कुरान मजीद में रद्द किया है। यहाँ पर भी अल्लाह ताला रद्द कर रहा है, दूसरी जगह पर दूसरी मंतिक दूसरी लॉजिक देकर अल्लाह ने रद्द किया, मगर जब बात जन्नत की आई, जन्नत के हकदार होने की आई, तो अल्लाह ने इसको रद्द यूं किया, हाथ बुरा न करो, अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा, जाओ तुम अपनी दलील ले आओ, अगर तुम्हारी आसमानी किताबों में मैंने कहीं ये बात कही है कि जो भी यहूदी हो और जो भी ईसाई वो जन्नत में जाएगा, अगर ऐसी कोई दलील ले आओ तो मैं मानूंगा, अगर ऐसी कोई दलील नहीं है तो तुम झूठे हो, सच्चे नहीं हो। अल्लाह ने तो कहा हाथ बुरहान हो, ये आयत ता कयामत तक आयत हमारे इसमें जा रहा रहने वाली है ना। जिस तरह ये ग्रोह, ये फिरका, ये यहूदी और ईसाइयों का फिरका आज से 14.5 साल पहले ये दावा किया कि हम मुसलमान हैं, उनका दावा क्या था, हम मुस्लिम अल्लाह के फरमानबरदार हैं, हम ही हक पर हैं, और नबी को पैगंबर सल्लम की नबी को उनकी जमात को गुमराह कहते थे, जहन्नमी कहते थे, यहाँ तक के मुशरिकीन भी आप सल्लम को क्या कहते थे, स्वाबी कहते थे, मुशरिकीन, स्वाबी मतलब बेदीन, इसका कोई दीन नहीं है। यानी जब वो ग्रोह उस जमाने में अपने आप को हक व जानिब कह सकता है, तो कयामत तक ऐसे ग्रोह पैदा होंगे, ऐसे फिरके, ऐसी जमातें पैदा होंगी जो हर हर जमा हर हर जमाने के हर हिस्से में लोगों के आगे ये ढिंडोरा पीटेगी, ये ऐलान करेगी, माइक में चिल्लाएगी और कहेगी कि अगर जन्नत में जाने वाला फिरका कोई है तो वो हमारा है। कयामत तक इस किस्म का ऐलान होता रहेगा। अल्लाह ने कहा कोई अर्ज नहीं, कयामत तक ऐलान करते हो, मगर तुम्हारे ऐलान के लिए दलील दरकार है, हाथ बुरहान करो। कयामत तक ये आयत सवाल करती रहेगी हर उस गुरु से, हर उस जमात से जो ये दावा करे कि हमारे अलावा कोई जन्नत में नहीं जाएगा। पैगंबर सल्लम ने हदीस में कहा, 12 हदीस सुना रहा हूँ, पैगंबर सल्लम ने कहा कि यहूदियों में 71 फिरके हो गए, ईसाई में 72 फिरके हो गए, और मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे हो रहे हो चुके हैं। फिर इतना ही नहीं, आप सल्लम की जुबान के मुताबिक 73 फिरकों के अंदर और ज़ेली फिरके, ज़िमनी फिरके भी बहुत सारे हो चुके हैं, बहुत सारे हो चुके हैं। आप सल्लम ने कहा जहां मेरी उम्मत में 73 फिरके होंगे, उसमें एक फिरका ऐसा होगा जो नाजी फिरका होगा, जो नजात पाने वाला फिरका होगा, जो जन्नत में जाने वाला होगा, एक फिरका होगा, बाकी इस हदीस के मुताबिक 72 पूरे के पूरे जहन्नमी नजात नहीं पाने वाले, नाम उनका मुसलमान हो जैसा और जिस फिरके के तले जी रहे होंगे सारे मुसलमान, माशा मुसलमान, सब कुछ मुसलमान होगा, मगर नजात पाने वाले नहीं होंगे। ये हदीस बहुत मशहूर हदीस है,
بہت مشہور, ہر عالم فاضل ہے اور ہر مفتی کی زبانی, اور ہر حدیث کتاب میں آپ کو حدیث ملے گی. کیا کہا تھا میں, ایک فرقہ نجات پانے والا. اب ایک پہلے غلط فہمی دور کر لیتے ہیں. بہت سارے لوگ کچھ چند کتابیں پڑھنے کے بعد پتا نہیں کیا سمجھ میں آتا اور کہتے ہیں ہم کسی فرقے سے تعلق نہیں رکھتے, فوراً جھاڑ دیتے اپنے آپ کو, کہتے ہم کسی, کیونکہ فرقہ بنانا گمراہی ہے. میں کہتا ہوں اللہ کے رسول نے یہ کیوں کہا کہ 73 فرقے ہوں گے, ایک فرقہ ہے جو حق پرست ہے, جو حق بجانب ہوگا. معلوم ہوا کہ حق بجانب جو فرقہ ہوگا وہ بھی ایک فرقہ ہی ہے. یعنی اپنے آپ کو بچا کر جنگل میں جا کر آپ رہ نہیں سکتے, یا تو آپ حق بجانب فرقے میں رہیں گے یا پھر باطل و گمراہ والے فرقے میں رہیں گے. دو میں کسی ایک جگہ پر, کسی دہلیز پر آپ کھڑے نہیں رہ سکتے اس حدیث کے مطابق. معلوم ہوا یہ آیت, یہ باتیں تھوڑا سا کھل کر اس میں بیان کر رہا ہوں, ورنہ آیت کا یہ صحیح مفہوم اور صحیح تفسیر اور صحیح حق ادا نہ ہو سکے گا. کسی قسم کی لچک کے بغیر, کسی قسم کی ہچکچاہٹ کے بغیر میں اس آیت کا صحیح مفہوم جو ہو سکتا ہے, جو ممکن مجھ سے ہو سکتا ہے, میں اس حق ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. تو آپ کو سمجھ میں کہا کہ حدیث میں کہا کہ ایک فرقہ ایسا ہوگا جو ناجی ہوگا, نجات پانے والا ہوگا, جنتی ہوگا, حق بجانب ہوگا, اور یہ فرقہ قیامت تک رہے گا. یہاں تک کہ صحیح مسلم حدیث میں آیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ جو فرقہ ہوگا یہ قیامت تک باقی رہنے والا ہے, یہ ظاہرین علی الحق, یہ الفاظ ہے, یعنی کہ حق بجانب رہیں گے قیامت تک, ایک گروہ رہے گا. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کا مقابلہ جو کرے گا, اس سے جو لڑے گا, اس سے جو بحث مباحثہ کرے گا, وہ کبھی اس کو مات نہ دے سکے گا, ہرا نہ سکے گا. ایسے الفاظ احادیث میں آتے. اب سوال اٹھتا ہے کہ جب وہ فرقہ ہے تو کون سا ہے, کیا نام ہے اس کا, کون لوگ ہیں اس کے, کون ذمہ دار ہے, کون صدر ہے, کون سیکرٹری ہے, یا کون اس کا فلاں, بہت سارے سوال اٹھ سکتے ہیں تاکہ لوگ جا کر جڑ سکے. قربان دیئے پہلے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی اس زبان پر, ان کی زندگی پر, آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے نام اس فرقے کا نہیں بتلایا, اس گروہ کا نام نہیں بتلایا, بلکہ یہ کہا کہ وہ فرقہ وہ ہوگا. بہت سارے احادیث کتاب میں یہ الفاظ آئے ہیں. مسند احمد بن قصص موتا امام مالک میں الفاظ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ما انا علیہ و اصحابی, یہ میرے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم زبانی الفاظ ہے. کیا کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, ما انا علیہ و اصحابی, وہ فرقہ ہوگا جو وہ اس چیز پر عمل کرے گا, اس چیز پر رہے گا جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں. دو ہی چیزیں آپ نے بیان کی, جس پر میں ہوں, جس عقائد کا رکھنے والا میں ہوں, جن اعمال کا رکھنے والا میں ہوں, وہی میرے صحابہ بھی رکھتے ہیں, اسی پر میرے صحابہ عمل کرتے ہیں, انہی پر وہ عقائد رکھنے والا ہوگا, انہی پر وہ عمل کرنے والا ہوگا, تیسری چوتھی چیز کا کہ عقائد رکھنے والا, اعمال رکھنے والا نہ ہوگا. وہ کہ پوری طرح سنت کا متبع, پوری طرح سنت کا فالوور وہ ہوگا. یہ آپ نے صفت بتائی. معلوم ہوا کہ یہ صفت کسی بھی فرد میں ہو سکتی ہے, وہ کسی بھی گروہ, کسی بھی جماعت میں ہو سکتا ہے, مگر اس میں اگر یہ صفت ہے کہ وہ آپ وسلم کے عقائد پر اور آپ وسلم کے اعمال پر, صحابہ کے عقائد پر اور صحابہ کے اعمال پر ہو, تو وہ حق بجانب اور حق فرقے میں ہے. اگر یہ عقائد پر نہ ہو, ان اصولوں پر نہ ہو, بلکہ اپنی مرضی سے کچھ اصول بناتا ہے, اپنی مرضی سے دین کو سمجھتا ہے, اپنی یا کسی کی مرضی کے مطابق زندگی کو گزارتا ہے, کسی کو راضی کرنے کے لیے یا کسی کے اصول کے تحت جیتا ہے, وہ حق بجانب نہیں بلکہ گمراہ فرقوں میں شامل ہو جاتا ہے. پاپل نے کہا کہ وہ ناجی فرقہ وہ ہے, وہ اس پر ہوں گے جس پر آج میں اور میرے صحابہ ہیں. اب اللہ نے کہا تو صحیح کہ ہاتھوں برہانوں کو اپنی دلیل لے آؤ, اگر تم سچے ہو کہ جنت میں جانے والے تم ہی ہو تو اپنی دلیل لے آؤ. اب دلیل کون سی, دلیل کون سی, کس کو دلیل کہیں گے, دلیل کس کو کہیں گے. اب اگر کسی کو کہیں, جیسے ایک فرقہ ہے جس کو اہل قرآن ہم کہتے ہیں, عام طور بہت مشہور ہے, اس کا عقیدہ یہ ہے, وہ کہتا ہے کہ قرآن ہی کافی ہے, نبی پر ایمان لانا بھی ضروری ہے, نبی پر ایمان لانا بھی ضروری ہے. اگر اس سے پوچھا جائے کہ کیا ہے دلیل, تو وہ صرف قرآن مجید سے دلائل دے گا, جو قرآن ہی کو مانتا ہے. کیا یہی دلیل ہے؟ آئیے حدیث دیکھ لیتے ہیں. اس سے پہلے میں نے بارہ آپ کے آگے رکھیے,
मौसा इमाम मालिक की हदीस है, आप कहते हैं आखिरी हज्जत अल-वदा के खुतबे में कि उसके दो या ढाई महीने बाद आप सल्लम का इंतकाल हो गया, उसके बाद आप सल्लम ने अपने उम्मत से कभी खिताब नहीं किया जहां तक मेरा इल्म है। तो ये बहुत ज्यादा अली बहुत ज्यादा कमजोर आप सल्लम होते गए, बीमार होते गए आप सल्लम। क्या था आप सल्लम ने, अरे कयामत तक के आने वाले इंसानों सुन लो, तरक्तु फीकुम अमरैन मैं तुम्हारे दरमियान दो चीजें छोड़े जा रहा हूं। क्यों सवाल ये, दो क्यों, चार क्यों नहीं, छह क्यों नहीं, एक क्यों नहीं? आप सल्लम की जुबान निकले अल्फाज साबित शुदा, ऐसा नहीं कि ज़ईफ है, मौजू है, किसी ने घट दिया, साबित शुदा अल्फाज। जहां तक मेरा इल्म है 72 के 72 फिरके इस हदीस को मानते हैं, 72 के जो गुमराह है कौन है मैं ये नहीं कह रहा हूं, वो सारे फिरके इस बात को मानते हैं आप सल्लम दो ही चीजें छोड़कर गए। ये और बात है कि दो में या तो कोई एक निकालता है या दो में तीसरी या चौथी या पांचवी चीज मिलाता है। क्या कहा सल्लम ने, दो चीजें तरफ तू फिर अमराइन, दो चीजें तुम्हारे दरमियान अमराइन, ये तस्निया जुमला है। तस्निया यानी अरबी एक ऐसी जुबान है जिसमें दो के लिए भी है, जैसे वाहिद है और जमा है, उर्दू इंग्लिश मराठी कन्नड़ कोई भी जुबान ले लो, वाहिद और जमा सिंगुलर प्लुरल दो ही है। अरबी एक ऐसी जुबान इसमें वाहिद तस्निया है और जमा है, वाहिद मतलब एक शख्स के लिए, तस्निया मतलब दो लोगों के लिए खास लफ्ज आता है, और जमा कर दो जमा ही है। जैसे कहा कौल, यानी उस एक मर्द ने कहा कौला, अगर कहते हैं तो दो मर्दों ने कहा औलू, मतलब सब मर्दों ने कहा, तो यहां अल्लाह ने अमवैन दो इस्तेमाल किया। आगे कहते हैं, गारंटी देते हैं कॉन्फिडेंस के साथ, खुद एतमादी के साथ, क्या लन तदिल्लू, तुम हरगिज, देखो वही लफ्ज है जो यहाँ पे लन खुदा जन्न, हरगिज जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, इन्होंने दावा किया। आप सल्लम यहां दावा कर रहे हैं लन तदिल्लू, तुम हरगिज गुमराह नहीं होगे, अल्लाह की तरफ से गारंटी है। गुमराह नहीं होना चाहते तो आप सल्लम की इस बात पर जरूर अमल करना चाहिए। क्या कहते आप सल्लम, लन तदिल्लू, तुम हरगिज गुमराह नहीं हो सकते, मा तमस्सकतुम बिहिमा, अगर तुम पकड़ लो मा तमस्सकतुम बिहिमा इन दो चीजों के, हिमा मा हिमा भी ये दो चीजों के लिए इस्तेमाल होता है, हिमा ये जमीर है प्रोनाउन, दो चीजों का इशारा करता है सिर्फ दो की तरफ। लन तज़िल्लू मा तमस्सकतुम बिहिमा, तुम हरगिज गुमराह नहीं होगे जब तक इन दो चीजों को मजबूती से पकड़े रहोगे। अब अगर हदीस इतनी होती तो हर गिरोह हर फिरका इस हदीस को जरूर इस्तेमाल करता, हर कोई नहीं इस्तेमाल करता है, डरता है, क्योंकि इसके आगे एक और टुकड़ा है, वो है आप सल्लम ने कहा अगर दो कहकर छोड़ देते और नाम न बताते तो हर कोई अपनी तरह से दो दो के जोड़ दे, एक कहता एक अल्लाह किताब और दूसरे हमारे मौलाना किताब, अल्लाह का दो का है ना, एक कहता एक मौलाना किताब, एक जो है अल्लाह किताब और दूसरे हमारे उस्तादी किताब, एक कहता एक अल्लाह किताब और दूसरे मेरी किताब, ये दो कुछ भी हो सकते हैं। इसे अल्लाह रसूल ने दो का नाम लेकर बतवाया और कहा किताब अल्लाह, एक अल्लाह किताब, दूसरा सुन्नत नबी, उसके नबी की सुन्नत, उसके नबी की जिंदगी और उसके नबी की अहादीस, ये दो चीजें कयामत तक रहने वाली है, इसको कोई चैलेंज नहीं, इसको कोई मिटा नहीं सकता। जिस तरह कुरान मजीद को कोई मिटा नहीं सकता, अहादीस किताबों को भी मिटा नहीं सकता, अहादीस किताबों को भी, क्योंकि जिस तरह अल्लाह ताला का हुक्म का मतलब कुरान मजीद हमारे पास मौजूद है, अगर कोई शख्स अति उल्लाह करने के लिए अल्लाह की इताअत करने के लिए कुरान मजीद को पढ़ता है, उसको फॉलो करता है, उसके पीछे अमल करता है, तो मेरा सवाल यह है कि मैं अगर अल्लाह के रसूल की इताअत करना चाहूं तो क्या करूं? जाहिर सी बात है कोई किताब मौजूद होनी चाहिए जो कयामत तक रहे, वो है अहादीस की किताब। इसको पढ़ने के बाद इंसान अति रसूल पर अमल करता है, रसूल की इताअत पर अमल करता है, ये दो कयामत तक रहने वाली, बाकी चीजें रहे न रहे, कभी बढ़ती है कभी कम होते हैं, मगर ये दो चीजें कयामत तक, अल्लाह के रसूल की जुबान निकली वाली बात। अब क्या वाकई ये दो चीजें दलील हैं? आइए आयत से देख लेते, आयत नंबर 112 के अंदर अल्लाह ने कहा दलील लाओ, कैसी दलील लाओ? बला, अल्लाह ने कहा क्यों नहीं, दलील क्यों नहीं लाते आखिर, दलील क्यों नहीं लाते, बला क्यों नहीं? मन अस्लम वजहहु लिल्लाह, अल्लाह ने कहा जो कोई शख्स झुका दे अपने आप को अपनी पेशानी को अपने आप को अल्लाह के लिए झुका दे, पहली चीज, दूसरी चीज वह हुआ मुहसिन और वो मुहसिन ही हो,
فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ, उसके लिए उसके रब के नजदीक अज्र है, सवाब है। ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون, न उसको खौफ है और न ही उसको गम है। वैसे जन्नतियों का जहाँ तज़किरा हुआ, जहाँ औली अल्लाह का, अल्लाह के नेक बंदों का जहाँ तज़किरा, वहाँ पे अल्लाह ने ये टुकड़ा इस्तेमाल किया है कुरान मजीद में, वला खौफ عليهم ولا هم يحزنون, न उन्हें दुनिया में कभी गम होने वाला है, न ही आखिरत में उन्हें हिज़्न और तकलीफ और मुसीबत उन्हें पहुंचने वाली है। दो चीजों को करने वाले का, एक मन अस्लम वजहु लिल्लाह, जो कोई अपने आप को अपने रब के आगे झुका दे। दूसरी चीज वहु मुहसिनुन, वो मुहसिन भी हो। आप कोई भी तफसीर आप उठा के देखिए, इंशाल्लाह ये बात आपको जरूर मिलेगी। सहाबा कहते हैं यहां पर मन अस्लम वजहु लिल्लाह का मतलब इखलास है, लिल्लाहियत, नियत खालिस हो, अल्लाह की रजा मकसूद हो। इस आयत में जो अपने आप को रब के लिए झुका दे, मतलब उसके अहमाल रियाकारी और दिखावे के ना हो, या जाहिरी अहमाल का लिबादा ओढ़े हुए ना हो, दिल भी उसका रब के आगे झुका हुआ हो, इखलास मकसूद है। इखलास चाहिए, अल्लाह की रजा मकसूद हो, पहली चीज। इसी वजह से तो बहुत सी जगह पर हम देखते हैं कि अल्लाह ने कुरान में बहुत सी जगह पर यही कहा, जिसका जिसकी नीयत, जिसका इखलास अल्लाह के लिए होता है, हम उसके अहमाल भी कबूल कर लेते हैं, वरना उसके सारे अहमाल को हम जाया कर देते हैं। यानी किसी की नीयत नहीं है, सिर्फ अमल ही अमल है, नीयत खालिस नहीं है, तो अल्लाह तआला ऐसे अहमाल को जाया करता है। किसी की सिर्फ नीयत ही नीयत है और नेक अमल नहीं है, या सुन्नत के मुताबिक अमल नहीं है, वो अमल भी जाया कर दिया जाता है। आपसलम ने एक हदीस में कहा, सही मुस्लिम की हदीस है, कहते हैं मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहु रद्द। अगर कोई शख्स अमल करे और उस अमल पर हमारी मोहर न हो, हमारी मोहर न हो, फहु रद्द, वो रद्दी है, वो मर्दूद है। मालूम हुआ कि सिर्फ इखलास नियत अगर रखे और आसो सल्लम की इताद और ताबेदारी और सुन्नत उसमें ना हो, तो वो अमल जाया हो जाता है। इखलास बहुत जरूरी है। जैसा कि इखलास के ताल्लुक से अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا। सिर्फ फोकस 25 के आयत नंबर 23 में अल्लाह कहता है, जब हम हशर के मैदान लोगों को अपने सामने हाजिर करेंगे हिसाब किताब के लिए, जब इनके अमाल को जब हम देखेंगे, वो कदम का इला मा अमिलू, जब इनके अमलों की तरफ हम जाएंगे देखेंगे, और इन अमाल में बदअकीदगी और शिर्क को पाएंगे, बदनीयती को पाएंगे, वो जअल्लाहु हबा मंसूरा, तो हम इनके सारे अमाल को एक ही फूंक से उड़ा देंगे, चाहे वो कितने भी खुशनुमा अमाल क्यों ना हो। मेहनत मुशक्कत वाले, रात में तहज्जुद गुजारी में क्यों ना उसके सारे अहमाल हो, नेक नियति न होने की वजह से अल्लाह ताला सारे अहमाल को जाया करने वाला है। इसी तरह अल्लाह ताला ने काफिरों के तालुक से बड़े प्यारे अंदाज में कहा, सूरह नूर सूरह नंबर 24 के आयत नंबर 39 के अंदर अल्लाह ने कहा, वो अल्लज़ीन कफरू अमालुहुम कसवाबिन बकियतिन यहसबुहु ज़मआनु माउन हत्ता इज़ा जाअहु लम यजिदहु शैआ। काफिरों की जिनके पास इखलास नहीं है, अहमाल बहुत है ना, मुसलमानों से ज्यादा काफिर गैर मुस्लिम लोग माशरे की भलाई के ज्यादा काम करते हैं, सोशल वेलफेयर के ज्यादा काम करते हैं। आप देखो, आप गर्मी के दिनों में रोड पर पानी के ठंडे मटके सबसे ज्यादा कौन रखता है? अगर आप जायजा लें तो गैर मुस्लिम ज्यादा रखते हैं, उनको ज्यादा। बड़े बड़े अस्पताल फ्री ऑफ कॉस्ट इलाज करने वाले किसके हैं? गैर मुस्लिम के हैं। लगातार अपनी पूरी जिंदगी खिदमत खल्क के लगाने वाले कौन है? ईसाई और है ये हिंदू के बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे। अमाल बड़े खुशनुमा और नेकुकारी वाले नजर आ रहे हैं, मगर अल्लाह के लिए न होने की वजह से, रियाकारी होने की वजह से अल्लाह ताला उनकी मिसाल कुरान में इस तरह देता है, कहता है वल्लज़ीन कफरू, जो लोग काफिर हैं, अमालहुम, उनके अमाल ऐसे सराब, जैसा कि सराब, सराब किसको कहते हैं? सराब कहते हैं रेगिस्तान में अगर कोई प्यासा
प्यास की शिद्दत में दौड़े तो उसको दूर से पानी नजर आता है, जैसे पानी लहरा रहा हो। जब दौड़ा उसके पास जाता है तो वहां कुछ नहीं पाता, क्योंकि वो रेती लाइट ऑफ रिफ्रैक्शन की वजह से उसको पानी नजर आती है। तो धोखे दे रहे, उसको कहते शराब। अल्लाह कहते इनके अहवाल शराब की से है, बाकी अतिन जब ये सुबह हो प्यासा जब उसकी तरफ जाए पानी समझ कर, हत्ता इजा जाहु जब उस तक पहुंचे लम यजिद शैया तो वहां कुछ भी न पाए। काफिरों के अहमाल भी ऐसे हैं, अल्लाह के लिए कोई काम न होने की वजह से दुनिया में सारे अहमाल करने के बावजूद जब हशर के मैदान में कयामत के दिन अपने रब के सामने पहुंचेंगे तो सारे अहमाल जीरो मिलेंगे, कुछ भी नहीं पाएंगे। ना तो अल्लाह ने कुरान में एक और जगह पर मिसाल याद है अभी तो बयान कर रहा हूँ, अल्लाह ने काफिरों की मिसाल बयान करते हुए कहा जैसे कुछ चटियल मैदान है और उस पर मिट्टी पड़ी हो। चटियल मैदान, बारिश जब बरसे तो सारी मिट्टी धुल जाती है और मैदान चटियल का चटियल हो जाता है। जब इंसान मर जाएगा और कुफ्र की हालत में मरेगा, उसके अहमाल अल्लाह की रजा के लिए न हो तो सारे अहमाल इसी तरह जाया होने वाले। तो यहाँ पर मन असलम वजहू लिल्लाह से मुराद इखलास और लिल्लाहियत और नेक नियति की तरफ इसमें इशारा है। नंबर दो, वह हुआ मुहसिन किसको कहते हैं? मुहसिन कौन है? मुहसिन कौन है? वह हुआ मुहसिन, एहसान करने वाला यहाँ माना नहीं है, यहाँ पे सालेह अमाल करने वाले की तरफ इशारा है, मुत्तबे सुन्नत की तरफ इशारा है। तफसीर में कसीब लिखो अगर आप उठाकर देखें या कोई भी तफसीर उठाकर देखें तो आपको ये अल्फाज मिलेंगे। पुरानी तफसीर खासकर हजार साल 800-700 साल पुरानी अगर आप उठाकर देखें बिल्कुल उसमें ये बात मिलेगी, वह हुआ मुहसिन से मुराद मुत्तबे सुन्नत, यानी उसका जो भी अमल हो वो सुन्नत के मुताबिक हो तो ही काबिले कबूल है। इस आयत से मालूम हुआ कि काबिले कबूल अमल के लिए दो शर्तें हैं, दो शराइत है। एक, जो भी अमल हो वो अल्लाह की रजा के लिए हो, दिखावा और रियाकारी ना हो। नंबर दो, जो भी अमल हो वो सुन्नत के मुताबिक हो, सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो अमल जाया हो जाता है। अगर हम देखें कुरान मजीद में दूसरी जगह पर अल्लाह ने सूरह निसा सूरह नंबर 4 के आयत नंबर 42 में अल्लाह ने कहा ان المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاه قاموا كسالى يراؤون الناس। منافقین کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ منافقین اصل میں اللہ کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں، وہ خادعهم، جبکہ اللہ انہیں دھوکا دے رہے ہیں، وہ خود اپنے دھوکے میں ہیں کہ وہ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے اعمال ظاہری طور پر سنت کے مطابق ہیں، ان کے منافقین کے اعمال ظاہر سنت کے مطابق ہے مگر نیت خالص اللہ کے لیے نہیں ہے، دل میں کفر ہے، ظاہری ایمان ہے۔ تو اللہ نے کہا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ، جب یہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، قَامُوا كُسَالَى، سستی اور کاہلی کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، يُرَاءُونَ النَّاسَ، لوگوں کو دکھانے کے لیے، دکھاوے کے لیے یہ نماز پڑھتے ہیں۔ معلوم ہے کہ اگر ظاہری صرف سنت ہے اور اندرونی اللہ کے لیے نہ ہو، نیت اللہ کی رضا کے لیے نہ ہو تو وہ اعمال بھی ضائع ہے منافقین کی طرح۔ اللہ کہتا ہے وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو اللہ کو یاد نہیں کرتے مگر تھوڑا۔ حالانکہ منافقین کی نماز کیسی ہوگی؟ نماز کا خاص ذکر اس لیے آیا کیونکہ 100% سنت کے مطابق پڑھتے ہوں گے، کیونکہ رسول کے پیچھے صحابہ کے ساتھ ہے، مگر نیت صحیح نہ ہونے کی وجہ سے ان کے اعمال ضائع ہو رہے ہیں۔ سنت کے مطابق اگر کوئی عمل نہ ہو تو بھی ضائع، اور ایک نیت میں اخلاص نہ ہو تو بھی ضائع۔ معلوم ہوا قرآن مجید جہاں کہیں اللہ نے کہا من آمن باللہ وعمل صالحا، جو بھی اللہ پر ایمان لائے اور نیک عمل کرے اس کے لیے جنت ہے، قرآن میں بے شمار جگہ پر اللہ نے بات کہی۔ تو اللہ پر ایمان لانا اور نیک عمل کرنا، نیک عمل اعمال حسنا، یہ اعمال صالحا کی شرط کیا ہے؟ دو شرائط پر منحصر ہے۔ پہلی شرط، نیت خالص ہو۔ نمبر دو، جو بھی عمل کیا جائے اس کی دلیل، اس کا ثبوت قرآن مجید احادیث صحیحہ میں ملے، سنت کے مطابق اگر وہ عمل ہو تو وہ قابل قبول ہے، ورنہ صرف نیت نیت سے عمل قبول نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر ایک شخص آئے مغرب کے وقت، دیکھے کہ امام صاحب 3 رکعت فرض پڑھا رہے ہیں، اس نے کہا تو میں تو ان سے بھی اچھا ہوں، میں تو ان سے زیادہ اللہ سے محبت رکھنے والا ہوں، میں تو ان سے زیادہ دین سے محبت رکھنے والا ہوں۔ میرا دل تو آج 4 رکعت فرض پڑھنے کو کرتا ہے، مغرب کی اگر 4 رکعت فرض ادا کرے، آپ ایسے شخص پر کیا کہیں گے؟
हालांकि उसकी नीयत बड़ी अच्छी है, अल्लाह को राजी करने की है, दूसरे लोगों के मुकाबले में सबसे ज्यादा रोने वाला है, अल्लाह के आगे गिर गिराने वाला है, मगर अमल उसका सुन्नत के मुताबिक न होने की वजह से यही अमल जो उसने किया, हालांकि नमाज पढ़ा, ये अमल उसको जहन्नम में ले जाने के लिए काफी हो जाता है। कौन सा अमल? तीन के बजाय चार पढ़ने वाला, हालांकि नीयत अच्छी है, मगर यही अमल उसको जहन्नम में ले जाने के काफी लेते हैं, जहन्नम में ले जाने के लिए के लिए काफी है, क्योंकि आप सल्लम के सुन्नत के खिलाफ चला गया, मुताबिक तो था ही नहीं, उलट खिलाफ। अल्लाह रसूल ने कहा मगरबी तीन रकात पर उसके खिलाफ जा रहा है। जहां नमाज में दो सीजदे हैं, दो क्रिया, दो रुकू भी तो क्यों नहीं हो सकते, इक्वालिटी हो जाए, बराबर हो जाए, दो रुकू किया उसके, वो दो रुकू करना काफी है उसको जहन्नम में ले जाने के लिए। जो सुन्नत कहते ही है, शरीयत कहते ही है कि रसूल ने कहा कि तीन कदम चलो, रसूल ने कहा तीन कदम चलो रुक जाओ, जिसने तीन कदम चल के रुक गया सीधा जन्नत में गया, जिसने दो कदम पे रुका सीधा जहन्नम में, जिसने चार कदम गया वो भी सीधा जहन्नम में। सुन्नत इसका नाम है, इत्तेबा इसका नाम है। अल्लाह ताला कहता है वह हुआ मुहसिनुन, वो मुत्तबे सुन्नत हो, सुन्नत की पैरवी करने वाला हो सुन्नत के मुताबिक। इसे दास्तान में क्या कहा, मैं दो चीजें छोड़े जा रहा हूं तुम्हारे जरिए, एक अल्लाह किताब, दूसरे उसके नबी की सुन्नत, ये दो दलील है। अल्लाह ने कहा इनमें से कोई दलील ले आओ, ये मत कहो, इनको कह रहा अल्लाह ताला यहूदियों को, ये मत कहो हमारे आलिम ने कहा है कि हम ही लोग जन्नत में जाएंगे, हमारे मुफ्ती साहब ने फतवा दिया है कि हम ही जन्नत में जाएंगे, हमारे ग्रुप के, हमारी जमात के बहुत बड़े अमीर साहब है उन्होंने कहा कि हम ही जन्नत में, ये दलील मत दो। अल्लाह कहता है हाथ बुरहान तुम अपनी दलील ले आओ, या तो अल्लाह की तरफ से अल्लाह का कलाम हो या नबी का फरमान हो, जो भी वक्त का नबी है उसका फरमान पेश करो, ये दलील। हर जमाने में, हर जमाने में, हर उम्मत पर ये दो चीजें लाजिम होती थी, एक अल्लाह का फरमान, वक्त के नबी का फरमान। अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमानों पर भी कयामत तक यही दो चीजें लाजिम है, इन दो के अलावा माना भी जा सकता है, नहीं माना जा सकता है, माना तब जाएगा जब इन दो के मुताबिक तीसरे की बात दुरुस्त हो, माना जा सकता है, अगर इन दो के खिलाफ तीसरे की बात हो हरगिज नहीं माना जा सकता। कयामत तक यही उसूल जो आदम अलैहिस्सलाम से चला आ रहा है, कयामत तक यही उसूल चलेगा। अल्लाह ने कहा कहे यहूदियों, अगर तुम हक बजानिब हो तो दलील पेश करो। अब आइए इस आयत पर गौर करके आगे की आयत की तरफ बढ़े हम। अल्लाह कहता है कि यहूदियों ने दावा किया कि हम ही जन्नत में जाएंगे, अल्लाह ने इस बात को कयामत तक रखा भी, क्योंकि अल्लाह को मालूम है ऐसा दावा करने वाले और पैदा होंगे, कयामत तक पैदा होते रहेंगे, तो ये कहेंगे कि हमारा ही ग्रोह है, हमारा ही फिरका है, हमारी ही जमात ऐसी है जो जन्नत में जाने वाली है। अल्लाह ने कहा ये दावा मुनासिब नहीं है। आज मुसलमानों में भी बहुत सारे ग्रोह हैं जो अपने स्टेज से, अपने अपने प्रोग्राम से बहुत ये दावा करते कि हमारा ही ग्रोह है जो जन्नत में। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फला गलत है, फला सही है, फला ग्रोह, फला फिरका हक बजानी पे, फला गुमराह, मैं ये नहीं कह रहा हूँ। कुरान की आयत के मुताबिक जो भी ये दावा करे सबसे पहला तो वो गुमराह है, अगर दलील ना पेश करे, अगर दलील ना पेश करे तो वो गुमराह है, दावा करने के बावजूद भी, कि दावे के लिए दलील दरकार है, दलील के बगैर दावा बेकार है। तो हर जमाने में ये दावा कोई ग्रोह कर सकता है, दावा करने से जन्नत हासिल नहीं होती बल्कि दलील दरकार है। जो भी शख्स दावा करे अपने दावे के लिए दलील पेश करे, अल्लाह कहता है हाँ अपू बुरहान अपू, अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करे। इसी तरह अब देखिए एक नुक्ता समझते हुए चले, अल्लाह ने आयत नंबर 111 में यहूदियों के एक दावे का जिक्र किया, कहा कि ये यहूदी कहते हैं कि, यानी कि ये बनो इसराइल कहते हैं कि कोई जन्नत में नहीं जाएगा जब तक यहूदी या ईसाई ना हो, है ना। दावे में इन दोनों को मिला दिया गया है, दावा करने वालों ने इन दोनों ग्रोहों को मिलाया है, इन दोनों को जोड़ लिया और इस्लाम के मुकाबले में खड़ा किया। बात नहीं समझ में आ रही है, यहूदी और ईसाई दोनों मिल गए और इस्लाम के खिलाफ खड़े हो गए और कहा कि हमारे अलावा कोई जन्नत में न जाएगा, वो यह कि चाहे वो मुसलमान क्यों ना हो, उम्मत मोहम्मदिया में से क्यों ना हो, नबी का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मानने वाला क्यों ना, वो जन्नत में नहीं जाएगा, जहन्नम में जाएगा। इस्लाम के मुकाबले में दोनों मिल गए और कहा कि हमारे अलावा कोई जन्नत में नहीं जाएगा, यही रब्ता कयामत तक भी रहने वाला है। हर गुमराह फिरके आपस में एक दूसरे से मिलेंगे और हक फिरके के खिलाफ कहेंगे कि हमारा अल्लाह कोई जन्नत में न जाएगा,
जहां भी बात आई हर गुमराह सिर्फ आपस में गठजोड़ करेगा, आपस में मिलेगा, आपस में मुसाफा करेगा, आपस में खाएगा पिएगा, दावतों में रहेगा जाएगा, हर एक से ताल्लुकात प्रभावित रखेगा सिर्फ हक बजानी फिरके के खिलाफ खड़े होने के लिए। अगर हकीकत अगर उनके अंदर जाकर देखा जाए तो अल्लाह ताला उसका बयान आगे की आयत रुकन 14 की पहली आयत 113 में अल्लाह कहता है वकायत यहूद, और यहूदी तो खासुल खास कहते हैं, क्या कहते हैं जैसे नसारा, नसारा तो हक पे है ही नहीं। अब देखो ऊपर तो कह रहे थे कि यहूदी और ईसाई के अलावा को जन्नत में नहीं जाएगा, अब जो जन्नत में जाने वाले हैं क्या वो हक बजानी नहीं होंगे? पहले से दावा कर दिया कि यहूदी और ईसाई ही जन्नत में जाएंगे, अब यहूदी अपना फतवा दे रहे ईसाई के खिलाफ के लैस बिन नसारा, नसारा तो कोई हकीकत ही नहीं रखते, नसारा हक पर नहीं है, नसारा किसी दीन पर नहीं है। ये यहूदी ने कहा लैस बिन नसारा अला शै, यहूदी किसी चीज पर, यहूदी कहते हैं कि ईसाई किसी चीज पर नहीं है। आयत के दूसरे टुकड़े में वकालत नसारा, और नसरानी ईसाई किससे लोग ये कहते हैं लैस बिन यहूद अला शै, यहूदी हक पर नहीं है। अंदर जब जाकर देखे तो हर गुमराह फिरका दूसरे को ये कहता है कि फला हक पर नहीं सिर्फ है सिवाय हमारे, यानी कि हर हर फिरका ये दावा करता है कि मैं ही हक पर जानी हूँ, बाकी सब गुमराह है, बाकी सब जहन्नम है। मगर जब हक फिरके के खिलाफ जब खड़े होंगे तो सब आपस एक दूसरे से मिल जाएंगे और कहेंगे कि यही एक फिरका है जो गुमराह है, बाकी सब हक पर जानी हो, बाकी सबको क्या बतलाएंगे हक बजाने। आप कहते हैं अगर किसी के आगे जिक्र करें हाँ फला भी सही है साहब, किसी को बुरा वाला नहीं बोलना चाहिए, फला भी सही है किसी को बुरा वाला, दलील क्या है किसी के अच्छे या बुरे होने की? दलील नहीं देते, कहते नहीं बड़ों से चला आ रहा है इसलिए हमारा सही है, उनका भी बड़ों से चला आ रहा है इसलिए वो भी सही है। अगर बड़ों से चला आना ये हक की दलील है तो दुनिया में हिंदू गैर मुस्लिम भी हक बजाने पे, क्योंकि उनके बाप दादा जो चला आ रहा है वो उसी पर कायम है, नहीं छोड़ा उन्होंने, नहीं छोड़ा। या फिर ये कहते हैं कि हम जिन बड़ों को मानते हैं उनके पास फला मसले का मसला ऐसा है इसलिए हम लोग हक है फला बातिल है। ये तो हर गुमराह फिरका, यहाँ तक के शिया जिन्हें हम गुमराह फिरका कहते हैं उनके पास यही दलील है कि हमारे सैयदना ने फला चीज को हलाल किया इसलिए हम हलाल समझते हैं, फला चीज को हराम किया है हराम। हम कहते हैं किसी चीज के हलाल और हराम के लिए दलील दरकार है कुरान मजीद से या प्यारे आका सलम के फरमुदात से, अगर इनसे दलील मिलती है तो वो फिरका वो फर्द उस मसले में हक बजानी है। मैं ये कह रहा हूँ कि कोई शख्स किसी भी फिरके में रहे हक पर रहने के लिए शर्त है कि वो इन दो चीजों पर कायम रहे, अल्लाह की किताब और प्यारे आका सलम की अहादीस पर कायम रहे, इसके मुताबिक मसले को समझे, इसके मुताबिक मसले पर अमल करे। किसी भी ग्रोह किसी फिरके में रहे लेबल किसी को जन्नत में नहीं ले जा सकता। सिफ्त जो होती है खसाइस प्रॉपर्टी इंसान को जन्नती बनाती है, वैसे ही जैसे अगर बाप मुत्तकी परहेजगार हो जरूरी नहीं कि बेटा मुत्तकी परहेजगार हो, बाप जिस तरह बादशाह हो तो बेटा भी बादशाह होना जरूरी नहीं है, वैसे ही अगर बाप जन्नती हो तो बेटा जन्नती होना जरूरी है, जब तक के जन्नती हो जैसे अहमाल कोई शख्स नहीं करता। तो अल्लाह ने यहूदियों के इन दावों को भी दलील करते इनके इनके इन दावों को भी रद्द करते हुए अल्लाह ने कहा कि यहूदी असल में जब अंदर जाते हैं तो कहते हैं कि ये नसरानी हक पर नहीं है, नसरानी कहते हैं कि यहूदी हक पर नहीं है, दोनों एक दूसरे को गुमराह करार देते हैं। आज देखिए आप किसी भी मुसलमान के गुरु और फिरके की तरफ जाइए वो दूसरे फिरकों को गुमराह बतलाता है, जहन्नमी बतलाता है, फतवे निकालते हैं फला के बारे में ऐसा फतवा, फला के बारे में ऐसा फतवा, फला तो शिया है, फला तो ऐसे फतवे बहुत है। हक बजानिब होने के लिए जो चीज दरकार है वो चीज नहीं है। जैसा कि मैंने इससे पहले थोड़ी देर पहले ये दावा किया था कि कुरान मजीद और अहादीस दो चीज आप समझ गए हर हर फिरके के पास मौजूद है। 72 जो फिरके हालत गुमराह है, मैं एक फिरका कौन सा हुआ नहीं मालूम जो के किसी फाद ने बताई, मैं सिर्फ उन 72 फिरकों की तरफ इशारा कर रहा हूँ, इनके पास भी ये दो चीजें मौजूद है। बस फर्क इतना है कि इन दो में किसी ने एक को निकाल दिया है या फिर तीसरी कोई चीज मिलाई है। वैसे ही जैसे कि एक मोटी सी मिसाल देकर मैं आगे की आयत की तरफ बढ़ता हूँ, जैसे आज से 14.5 साल पहले इंशाल्लाह ये मिसाल अच्छी तरह समझ में आ जाएगी फिरका परस्ती के तालीम से और हक में जाने फिरका को इसको पहचानने में अच्छी से ये मिसाल समझ में आएगी। 14.5 साल पहले आपको सलम ने एक कुआं खोदा जिसमें खालिस मीठा पानी था, सिर्फ पानी था, H2O सिर्फ खालिस पानी था। आप सलम रहे
सहाबा उसी कुएं से पानी पीते रहे, सहाबा उसी कुएं से पानी पीते रहे, शराब होते रहे, ताबई उसी कुएं से पीते रहे, उसी से शराब होते रहे, सबे ताबईन भी उसी कुएं से पीते रहे और शराब होते रहे। कैसे मालूम? आप कलम हदीस में कहते हैं सही मुस्लिम हदीस है, सही कुरूनी कुरनी बेहतरीन जमाना मेरा जमाना है, तुम वो लगिन यलुलम फिर उसके बाद का जमाना, तुम वो लगिन यलुलम फिर उसके बाद का जमाना, आप सलम का जमाना, सहाबा का जमाना, ताबईन का जमाना, यहाँ तक एक और है जिसमें तुम यानी तबे ताबे का जमाना। इन जमानों में कभी इस्लाम में गड़बड़ी नहीं हुई और कोई फिरके निकले ही नहीं, तेरा मेरा कोई था ही नहीं सिवाय खारजियों के, जो भी हजरत अली रज़ा के जमाने में हुए, अली रज़ा का यानी कि ताबईन का दौर शुरू हो चुका था और तबे ताबईन भी आ रहे थे उसमें 200-300 साल के बाद। अब क्या होता है कि वो कुएं से तो सब लोग पैदा हो रहे हैं, अब एक शख्स पैदा होता है, मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ समझने के लिए, अकलमंदाना इशारा काफी। एक शख्स पैदा होता है, कहता है यार ये लोग इस पानी से सैराब हो रहे हैं इतने सदियों से, क्या बोर नहीं हो गए होंगे, चलो थोड़ा एक अलग मजा देते हैं, एक अलग टेस्ट देते हैं। उसी पानी को लिया उस शख्स ने, याद रखिए उसी कुएं से पानी उठाया जिसको लोग मानते थे, जानते थे, इस्तेमाल करते थे, उसी कुएं से पानी उठाया और एक कुआं बनाया, उसमें बस शक्कर मिला दी, मीठा कर दिया उसको, मीठा कर दिया। अब लोगों से कहा आओ इसको भी चक्कर देखो उसी कुएं का पानी। कभी किसी गुमराह फिरके ने ये नहीं कहा कि मैं एक अपना नया दीन ऐजाद कर रहा हूं, कभी नहीं कहा। उसने भी कुरान से दलाइल दी, अहादीस से दलाइल दी, जरूर दिया, बुलाया अपनी तरफ, अपनी कुएं की तरफ, अपनी जात की तरफ, अपनी तरफ बुलाया। जब लोग गए पीकर देखा तो कहा वाकई ये तो जरा फर्क है उसमें, लोग उसकी तरफ, कुछ लोग चले गए, एक कुआं बन गया। कुछ साल गुजर गए, दूसरे ने देखा कि यार लोग तो इसकी तरफ भी जा रहे हैं, इसकी मार्केटिंग चल रही है, इसने भी कुआं फेंका, इसने भी उसी कुएं से पानी लिया, मगर शक्कर मिलाया और जीरा मिलाया, कहा कि ये जीरा शरबत है। कुछ लोग उसकी तरफ चले गए, कुछ साल गुजरे, एक और शख्स पैदा हुआ, उसने भी कुआं खोला, पानी उसी कुएं से लिया मगर उसमें थोड़ा सा रंग और फ्लेवर मिला दिया और कहा कि ये कोको कोला है, किसी ने थम्स अप बना दिया, किसी ने क्या कुछ बना दिया। इस तरह हजारों कुएं खुल गए, या यूं कह दीजिए कि 72 कुएं बन गए, फिरके बन गए, हर एक फिरका जा रहा है और अपने अपने फिरके के मुताबिक वहीं से पानी पी रहे। मेरा सवाल है जब उसी कुएं से पानी लिया गया है तो क्यों ना उसी कुएं से जाकर पानी पिया जाए, जिसको आप सलम कहते हैं कि मैं कयामत तक छोड़े जा रहा हूं। इस तरह ये दो चीजें जो कयामत तक रहने वाली है ये इंसान को दलील देती है। तो जब इंसान इन दो चीजों पर आता है तो किसी को गुमराह, किसी को हक बजानी का दावा नहीं करता, उसको मालूम है कि हक क्या है और बातिल क्या है, अपने मुताबिक कुरान से फरमुदा से लेता है और अमल करता है और जन्नत की तैयारी करता है। तो अल्लाह कहता है जो गुमराह फिरके होते हैं वो अंदरूनी तौर पर एक दूसरे को भी गुमराह कहते हैं और हक के खिलाफ जब खड़े होते हैं तो कहते हैं कि हम सब एक है, हम सब एक है, और सिर्फ गुमराह है तो वो एक ही फिरका है, वो है हक पर हक, वो है हक बजानी। अल्लाह कहता है वहुम यतलून किताब, है नबी कि आप देख रहे हैं ये जो दावा कर रहे हैं यहूदी के ईसाई हक पर नहीं, ईसाई कहते हैं कि यहूदी हक पर नहीं, वहुम यतलून किताब, हालांकि ये किताब पढ़ते हैं। क्या कहा अल्लाह ने, ये फिरके ये जमात ये गुरु हालांकि अल्लाह किताब पढ़ते हैं। जब पहली बार मैंने इस आयत को पढ़ा था बड़ी हैरत हुई थी मुझे कि वाकई कितना 101% मुसलमानों से होती है, हर मुसलमान किताब पढ़ रहे फिर भी यही दावा है कि हमारा फिरका जन्नती है, हमारा फिरका हक बजाने और बाकी सब गुमराह, हालांकि किताब मुसलमान ही पढ़ता है। अल्लाह ने कहा ये यहूदी भी ईसाई में किताब पढ़ते हैं, इशारा इस तरफ है कि यहूदियों किताब ये बात मौजूद थी कि जो इंजील है वो हक बजानी है और जो ईसा है वो हक बजानी है, और इनके इंजिल में बात मौजूद थी कि तौरात अल्लाह की तरफ हक बजानी है, मूसा हक बजानी है, दोनों किताबों में दोनों की तस्दीक मौजूद थी। फिर भी क्या कहा इन्होंने, फला गुमराह है, हम हक बजानी है। अल्लाह ने कहा हालांकि किताब पढ़ते फिर भी ऐसी लघु और बेकार की बातें करते हैं, वैसे ही जैसे कराधिक उसी तरह जिस तरह ये तो दावा उसी तरह कर रहे हैं जिस तरह बेइल्म और जाहिल लोग दावा करते हैं, यानी जो बेइल्म और अंगोड़ा चाप और जाहिल होता है वो तो हमेशा गलत होने के बावजूद अपने आप को सही बतलाता है, ये तो वैसे ही दावा कर रहे हैं। बाद मुफस्सिरीन इसकी तरफ कहते हैं कि इसमें इशारा मुशरिकीन की तरफ है, मुशरिकीन मक्का की तरफ इशारा है कि वो बातिल पर
होते हुए भी नबी को कहते थे कि वो स्वाबी है। स्वाबी कहते हैं अभी जुबान में बेदीन को, नबी को क्या कहते थे, ये बेदीन है, खुद को कहते हैं हम बड़े दीनदार हैं, हम दीन वाले हैं। यानी ये जाहिल है, जाहिल पे इल्म होने के बावजूद इस तरह वो दावा कर रहे हैं कि यहूदी ईसाई हाँ क्या है किताब है, ये भी ये दावा कर रहे हैं कि फला गुरो गुमराह फला काफिर। मुझे इस पर याद आई बड़ी प्यारी हदीस, आप सल्लम कहते हैं अगर कोई शख्स बगैर इल्म के बगैर जाने किसी को कुफ्र का फतवा लगाता है और अगर वो बात झूठी निकलती है तो वो हुक्म पलट कर उस पर आ जाता है, यानी वो काफी बन जाता है। इसलिए अपनी जुबान को बिल्कुल एहतियात के साथ इस्तेमाल करें। फतवा देना हर एक की बस की बात नहीं है, किसी के नाम से कोई फतवा दे दे, किसी मसले में हलाल और हराम का हुक्म देने के लिए भी इल्म दरकार है। तो आज तो मुसलमानों में इतना बहुत ज्यादा रिवाज चल पड़ा है कि मस्जिद में बोर्ड लिख कर लगाते ऐसा ऐसा करने वाला काफिर, ऐसा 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 करने वाला मुशरिक, हर रेत को फतवे लगा रहे। अगर वो बात गलत निकली तो ये इन पर पलट आती है। खासतौर पर किसी का नाम लेकर, हदीस में आता नाम लेकर कोई हुक्म नहीं लगाना चाहिए। आप आमतौर पर कह सकते हैं जैसे कोई शिर्क करे वो शख्स मुशरिक हो जाता है, कोई गैर लगा के सिजदा करे वो मुशरिक हो जाता है, इस तरह आप कह सकते हैं। मगर जायद अगर वो किसी का सिजदा करते वो मुशरिक हो जाता, नाम लेकर नहीं कह सकते आप। नाम लेकर कहने के लिए अगर वो बात गलत साबित हुई, अगर जायद मुशरिक न निकला, मैं मिसाल दे रहा हूँ जायद के नाम से, अगर जायद मुशरिक न निकला तो जो फतवा दे रहा है वही आदमी मुशरिक और काफिर हो जाता है अहदीस के मुताबिक। तो आप सल्लम कहते हैं के अल्लाह ताला कहते हैं वह मेतुन किताब, हालांकि किताब पढ़ने वाले किताब पढ़ते हुए ऐसी जाहिलाना बातें करें जिस तरह जाहिल लोग बात करते हैं। अल्लाह यहकुमु बैनहुम यौमल कियामा, अल्लाह कह रहा है यकीनन अल्लाह ताला फैसला करेगा इनके दरमियान कयामत के दिन, सीमा कानू थी यख्तलिफू, जिसमें आपस में इख्तलाफ कर रहे हैं लड़ रहे हैं अल्लाह जरूर फैसला करेगा। यानी जिस तरह अल्लाह ने यहाँ पर ये वादा किया कि यहूदी ईसाइयों मुसलमानों और मजूसियों और मुशरिकों काफिरों के दरमियान अल्लाह ताला हशर के मैदान में फैसला करने वाला है कि कौन हक पर है, यकीनन इसी तरह मुसलमानों के अंदर जितने गुमराह फिरके हैं इनमें भी अल्लाह फैसला करने वाला है कि एक फिरका कौन सा है। याद रखिए ये बड़ा अहम, बड़ी अहम बात है, अल्लाह इसमें फैसला करना है कि कौन हक पर है। ऐसा नहीं है कि चार गुमराह है और चार के चार हक पर है, ऐसा नहीं होता है। और हक चार पांच जगह नहीं होता, ये भी एक बात याद रखिए, हक कभी भी एक होता है हक। इसलिए अल्लाह ने क्या कहा, जो भी हक पर होता है वो कभी भी कम होते हैं, कम। अल्लाह ने क्या कहा, तो अक्सरियत में नहीं होते, कम होते हैं। कुरान में बेशुमार जगह पर अल्लाह ने कहा अक्सरियत जो होती है वो गुमराह होती है, अक्सरियत बेईमान होती है, कम जो होते हैं वो हक पर जानिब होते हैं। यहां तक के इब्राहिम सलाम के ताल्लुक से आया कि वो अकेले थे मगर हक पर थे, वो कान उम्मा वो एक पूरी उम्मत थे हालांकि हक पर। तो अल्लाह ने कहा कि अल्लाह इनके दरमियान ही फैसला करेगा। तो मुसलमानों के दरमियान जितने भी फिरके और जितने भी जमातें बनी हुई है, यकीन जाने अल्लाह ताला कयामत में इनके दरमियान फैसला करेगा और कहेगा कि ये फिरका हक है बाकी सारे गुमराह है। जो कहेगा वो किसी लेवल की बुनियाद पर नहीं है, ये भी ध्यान में रखिए, लेवल की बुनियाद पर नहीं बल्कि सिफत की बुनियाद पर, जिसका अकीदा जैसा होगा जिसके अमल जैसे होंगे उसके मुताबिक अल्लाह ताला हक बजानी अफराद को अलग करेगा और कहेगा ये फिरका वो है जो हक पर। अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला हम सबको अपने रहम और करम से, अपने फजल से हक बजानी फिरके में शामिल करे और गुमराह फिरकों से अल्लाह ताला अपने फजल और करम से हमें बचाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।